एक ऐसी चिड़िया जो क्रोकोडाइल के मुंह के अंदर घुस जाती है और जिंदा निकल भी आती है। साइंस इसे कहता है नेचर की डेंटिस्ट। इसका नाम है प्लोवर बर्ड। जब क्रोकोडाइल धूप सेक रहा होता है तब ये बर्ड उनके दांतों में घुसी हुई मीट या इंसेक्ट्स निकालती है। क्रोकोडाइल उसे कुछ नहीं करता क्योंकि उसे मिलती है फ्री डेंटल क्लीनिंग। इसे कहते हैं म्यूचुअलिज्म, एक ऐसा नेचुरल पार्टनरशिप जहां दोनों स्पीसीज को फायदा होता है। क्रोकोडाइल के दांत क्लीन और बर्ड का पेट फुल। जहां इंसान डेंटिस्ट को पैसा देता है वहीं क्रोकोडाइल को मिलता है नेचर मेड सर्विस, वो भी एब्सोल्युटली फ्री।